हेलो एवरीवन, वेलकम टू द ट्रेडिंग प्रॉफिट्स। गाइस, इस वीडियो में बीटीसी के एनालिसिस करेंगे हम। और जैसे कि आपको पता है कि जो बीटीसी में कुछ रीसेंट मूवमेंट्स आई हैं और उनके बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है अगर आप अच्छा प्रॉफिट कमाना चाहते हैं मार्केट से और अगर आपको लॉस इनकर नहीं करना है। तो गाइस, टाइम वेस्ट ना करते हुए लेट्स बिगिन द एनालिसिस। तो जैसे कि आप देख सकते हैं गाइस, अगर आपने फर्स्ट ऑफ ऑल आपने मेरी अगर लास्ट वीडियो में देखा होगा, मैंने आपको बताया था कि जो मार्केट है वो इस टाइम मैनिपुलेशंस के अंडर है। बिकॉज़ हमें जो है वो 58 से नीचे गिर जाना चाहिए था मार्केट से। टेक्निकली अगर हम देखें तो चार्ट्स के अकॉर्डिंग ये एक फेक आउट था। उसके बाद हमें एक रैली मिली थी। उसके बाद हमने बहुत बार ट्राई किया था, फर्स्ट सेकंड थ्री या ऑलमोस्ट 4 टाइम भी हमने ट्राई किया था 66 के रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के लिए, बट हम ब्रेक नहीं कर पाए थे। और यहाँ से भी एक रैली मिली थी जो कि ब्रेकआउट था बेयरिश, और इसमें वॉल्यूम इतना सिग्निफिकेंट था कि ये एक कंफर्म ही था। बट यहाँ से एक मैनिपुलेट हुआ एरिया और यहाँ से हमें सपोर्ट मिला और उसके बाद फिर से एक रैली मिली मार्केट में, जैसे कि आप क्लियरली देख सकते हैं। अगर हम मॉर्निंग तक भी देखें, सुबह के अगर हम बात करते हैं 6 या 7 बजे 22 अगस्त को, तो मार्केट का जो फेज़ था वो एक तरह से बेयरिश ही था और बेयरिश ही जानी चाहिए थी मार्केट को टेक्निकली अगर देखते हैं। बट जो एक रैली मिली है ये एक आउट ऑफ नोवेयर, मतलब ये पता नहीं कैंडल कहाँ से आई है अगर ऐसे बोला जाए तो ये एक तरह से मैनिपुलेशन है। इसका कोई मतलब नहीं था कैंडल का। इसका रीज़न मैं आपको बता दूं तो अगर आप बिटमेक्स पे ट्रेड करते हैं, जो कि एक मर्केंटाइल एक्सचेंज है जहाँ पे फ्यूचर्स ट्रेडिंग होती है, आप इजीली उस पर ट्रेड कर सकते हैं। तो इन लोगों ने एक मेंटेनेंस रखा था जो कि एक डाउन टाइम मेंटेनेंस था। इस वक्त को 22 अगस्त को 1 UTC, जो कि इंडिया में लगभग 5, 5:30 या 6 बजे के करीब होता है, तो इसमें बिटमैक्स जो था वो डाउन था। और एग्जैक्टली इसी टाइम पे अगर आप देखते हैं तो ये कैंडल निकल के आती है। जब बिटमैक्स डाउन है, जो कि बहुत बड़ा लेवरेज ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जिस पे बहुत ज़्यादा लोग ट्रेडिंग करते हैं, लेवरेज ट्रेडिंग करते हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा प्रॉफिट भी होता है, लॉस भी होता है लोगों को। वो जब डाउन था तो मूवमेंट ये आई है बिटकॉइन में, तो ये आप बिल्कुल और टेक्निकली मार्केट जो है वो नीचे जाना चाहिए था। बट बिटमैक्स के डाउन टाइम में इस ब्रेकआउट का होना ये क्लियरली कंफर्म करता है कि जो मैनिपुलेशंस है मार्केट में वो अभी भी एग्जिस्ट कर रही हैं। हालांकि मैं एक टेक्निकल एनालिस्ट हूँ, मुझे इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे प्रॉफिट कमाना है चार्ट्स के अकॉर्डिंग। बट ऐसे मूवमेंट जो होते हैं बहुत ज़्यादा आपको डीमोटिवेट करते हैं मार्केट में एंटर करने से। जो कि एक नए ट्रेडर्स होते हैं उसमें वो बहुत ज़्यादा लॉस होता है उनको, बिकॉज जो नए ट्रेडर होंगे वो इन लोगों ने यहाँ पे इजी एक पोजीशन ली होगी। हालांकि मैंने आपको बोला था कि मैं इस एरिया में कोई पोजीशन नहीं लूँगा, 7000 तक भी नहीं लूँगा जब तक बिटकॉइन जो है वो 7000 के ऊपर ट्रेड नहीं होता। 1 डे की कैंडल ऊपर क्लोज नहीं होती 7000 के, तो मैं बिल्कुल पोजीशन नहीं लूँगा तब तक। तो जो नॉविस ट्रेडर्स हैं, जो बिगिनर्स हैं, उन लोगों ने यहाँ पे बहुत लोगों ने ली थी यहाँ पे पोजीशन, बिकॉज उन्हें लगता था बिटकॉइन जो है वो दोबारा से टेस्ट करके नीचे आएगा। बिकॉज कुछ न्यूज़ है, जैसे कि आपको ये न्यूज़ पता होगा, जो SEC की एक बिटकॉइन ETF की जो न्यूज़ है वो कल आने वाली है। 23 अगस्त का उसका डेडलाइन है, आने को आज भी आ सकती है, कभी भी आ सकती है, बस 23 तक उसे आनी ही है। और लोगों को बिल्कुल श्योर हैं, लोग मेजॉरिटी ऑफ पीपल बिल्कुल श्योर हैं कि जो ये ETF होगा ये रिजेक्ट होगा और उसके बाद जो है वो मार्केट बहुत नीचे आएगी। तो गाइज़, जैसे कि आपको मैंने बहुत पहले से बोल रहा हूँ कि जो मार्केट है वो ऑपोजिट रिएक्ट करती है जनरल पॉपुलेशन के। बिकॉज मार्केट में कुछ ही लोग पैसा कमाते हैं, ना कि 70 to 80%, मुश्किल से 10 या 15% लोग पैसा कमाते हैं, बाकी 70 to 85% जो है वो लॉस ही इनकर करते हैं। रीज़न यही है, मार्केट बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड है और क्रिप्टो मार्केट तो बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल है। आप इसमें वही पैसा इन्वेस्ट कीजिए जो आप खोने की हिम्मत रखते हो। तो गाइस, जैसे कि मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताया था, अगर आपने ये वीडियो देखी होगी 21 अगस्त की, तो मैंने आपको क्लियरली बोला था कि जो मैनिपुलेशंस है मार्केट में, इस प्राइस को नीचे गिर जाना चाहिए था बिटकॉइन के प्राइस को, बट ये यहाँ से फिर से रिकवर हुआ। और ये जो हमें कैंडल मिली है कहीं पता नहीं कहाँ से आई है, एकदम से व्हील्स ने मैनिपुलेट किया है। टेक्निकली नहीं बनती थी ये कैंडल, बट ये आई है तो हम इसके अकॉर्डिंग अब ट्रेड करेंगे। तो अगर हम एनालिसिस करते हैं, अगर आपको एक पोजीशन लेनी है फ़िलहाल, तो मैं आपको एनालिसिस करके दिखा देता हूँ कि कहाँ पे आपको पोजीशन आप ले सकते हैं, क्या एंट्री पोजीशंस होगी और क्या एग्जिट्स होंगे, और बिटकॉइन कैसे रिएक्ट कर सकता है 24 आवर्स में, नेक्स्ट 24 आवर्स में।
तो गाइज़ आप फिलहाल देख सकते हैं 6674 पे प्राइस ट्रेड कर रहा है, जो हमारी ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जो हमारी रेजिस्टेंस थी इसको बिटकॉइन ने ब्रेक कर दिया है। आप क्लियरली देख सकते हैं जो हमारी 6630 की जो हमारी ट्रेंड लाइन है ये ब्रेक ऑलरेडी हो चुकी है, और जो हमारा प्राइस है वो 6674 के अराउंड ट्रेड कर रहा है, और इसी के ऊपर भी हमारी 4 आवर की ये भी कैंडल क्लोज हुई है, और सेकंड कैंडल भी इसी के ऊपर क्लोज हुई है। अब हम थर्ड कैंडल में एंटर कर रहे हैं। तो गाइज जब तक हमारा ये 6630 के प्राइस ऊपर रहेगा, क्लियर सी बात है, आपको सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूँ, कोई एनालिसिस इतना डिफिकल्ट नहीं है, बहुत ज़्यादा क्लियर बात है। जब तक प्राइस 4 आवर्स के कैंडल पे या इवन 1 आवर के कैंडल पे 6630 के ऊपर क्लोज रहेगा, तब तक बिटकॉइन बुलिश रहेगा। सिंपल सी बात है, आपको इसमें इतना दिमाग नहीं लड़ाना है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस प्राइस देखना है। जब तक प्राइस 6630 के ऊपर है बिटकॉइन बुलिश है। एक कैंडल भी इसके नीचे क्लोज हुई 4 आवर की, तो आपको अपनी पोजीशन नहीं लेनी है जब तक कोई रिकवरी नहीं होती मार्केट में या कंफर्मेशन नहीं होती। तो गाइज़ फिलहाल जो प्राइस ट्रेड कर रहा है वो 6680 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, और हमारा जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है जो कि इचिमोकू क्लाउड के अकॉर्डिंग भी 7100 है, और मैंने जो आप ट्रेंड लाइन ऑलरेडी ड्रॉ की है, हॉरिजॉन्टल लाइन है ये, जो कि जो हमारा पहले रेजिस्टेंस है उसको शो कर रही है। जैसे कि आप क्लियरली देख सकते हैं यहीं से हमें रिजेक्शन मिला था रिसेंटली, जब हमने 5800 तक ड्रॉप हुए थे, वो 7100 से मिला था जब ETF की न्यूज़ जो थी वो डिले हुई थी। तो ये जो हमारा रेजिस्टेंस लेवल है, सेकंड रेजिस्टेंस लेवल ये है। अगर बिटकॉइन यहाँ से ऊपर जाता है तो पहले तो इसको ये 69 को ब्रेक करेगा। 68 ऑलरेडी बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल ऑलरेडी है, जैसे कि आप लोग जानते हैं 6800 हमारा बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस लेवल था ऑलरेडी। उस टाइम जब हमने जुलाई में इसको ब्रेक किया था तो हमने बहुत ज़्यादा अटैम्प्ट लिए थे इसको ब्रेक करने में, और ये इजी नहीं था ब्रेक करना, जैसे कि आप इस पर देख सकते हैं। तो फर्स्ट हमारा जो रेजिस्टेंस होगा वो 68-69 के अकॉर्डिंग है। इसको ब्रेक करते हैं तो हम इजीली 7100 जा सकते हैं, और मेन हमारा जो टारगेट है वो यही है। अगर बिटकॉइन को बुलिश होना है, एक रैली आनी है बिटकॉइन में, चाहे वो 8000 तक हो या चाहे $9000 तक हो, तो उसको 71 को ब्रेक करना ही होगा गाइज़। ये जो अगला आपका 24 आवर्स है, नेक्स्ट 24 आवर्स बहुत इंपॉर्टेंट है मार्केट के लिए, बिकॉज बुलिश रैली, एक हम बुलिश रैली में हैं, हो सकता है एक फेक आउट भी हो सकता है, जैसे कि आप मेरे टाइटल में देख सकते हैं कि इज़ दिस द बुलिश रैली फॉर बिटकॉइन और ए डेड कैट बाउंस। डेड कैट बाउंस उसे बोलते हैं गाइस कि एक फेक रैली होती है, उसके बाद प्राइस जो है वो फिर से नीचे मूव करने लगता है। मतलब एक तरह से बुल ट्रैप होता है कि जो बुल्स होते हैं उनको ट्रैप करने के लिए, जो उन लोगों ने लॉन्ग किया है बिटकॉइन बाई किया है, उनको ट्रैप करने के लिए या उनको लॉस इनकर कराने के लिए। तो गाइस आप क्लियरली देख सकते हैं, मैंने आपको बता दिया है 6800 हमारा फर्स्ट रेजिस्टेंस है, उसके बाद 71 को हमें सरपास करना है, इसको ब्रेक करना है ताकि बिटकॉइन जो है वो बुलिश हो सके। अगर नहीं होता, हालांकि मैं जो हूँ वो बहुत ज़्यादा बेरिश हूँ बिटकॉइन पे, मुझे नहीं लगता बिटकॉइन जो है वो 71 ब्रेक करेगा। हाँ 7100 तक रैली आ सकती है, बिकॉज जो लोग बहुत ज़्यादा बेरिश हैं बिटकॉइन पे इस टाइम, जिन लोगों ने शॉर्ट्स किया हुआ है, बिकॉज हम लोगों को जो ट्रेडर्स होते हैं उन लोगों को टेक्निकल एनालिसिस और फंडामेंटल एनालिसिस को दोनों को साथ लेकर चलना पड़ता है। हम केवल एक चार्ट के बेसिस पे ट्रेडिंग नहीं कर सकते, अगर करेंगे तो बहुत शॉर्ट टर्म करनी पड़ती है हमें। जैसे कि आप देख सकते हैं जो ज़्यादातर इंट्राडे ट्रेडर्स होते हैं वो सुबह को एंट्री लेते हैं, या आप इंट्राडे मतलब डे में ही वो क्लोज कर देते हैं, कुछ घंटों के लिए लेते हैं, वो पूरे दिन भी उसे नहीं रखते। तो अगर आप एक पोजिशनल ट्रेडर हैं तो आपको फंडामेंटल एनालिसिस भी आना चाहिए, उसके हिसाब से आप ट्रेड कर सकते हैं और एक अच्छा प्रॉफिट भी गेन कर सकते हैं। तो गाइस 7100 को आपको वेट करना होगा। अगर आपको बुलिश बिटकॉइन चाहिए या एक बिटकॉइन रैली चाहिए मार्केट में, तो आपको 7100 का वेट करना होगा। फ़िलहाल जो मैंने आपको बताया है प्राइस लेवल वो है 6630, और अगर ये ब्रेक होता है तो जो हमारी नीचे ट्रेंड लाइन है जो ऑलरेडी थी वो 6400 के अराउंड है। बट ये वाला इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा लेवल जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये नीचे के लेवल इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके नीचे मैं बेरिश ही मानूंगा बिटकॉइन को, ना कि बुलिश। तो गाइज़ आप क्लियरली देख सकते हैं जो हमारा ये EMA रिबन है, जैसे कि आप मेरी कुछ वीडियोस में देखा होगा, ऑलमोस्ट हर वीडियो में मैं इसी रिबन को यूज़ करता हूँ, बहुत ज़्यादा रिलायबल है। इसके नीचे प्राइस जब होता है तो बेरिश होता है, इसके ऊपर जो होता है बुलिश होता है, तो हमने इसके ऊपर एक बुलिश ब्रेकआउट किया है। तो बिल्कुल गाइज़ जब तक इसके ऊपर है बिटकॉइन का प्राइस तो बुलिश होगा। हालांकि ये 4 आवर का कैंडल है, अगर हम 1 डे के चार्ट पर देखते हैं तो ये जो EMA रिबन है ये अभी भी प्राइस के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है, मतलब कि जो 1 डे के चार्ट पर है हम अभी भी बेरिश ही हैं।
तो गाइज़ फ़िलहाल ये जो हमारा इचीमोको का क्लाउड है तो आप इसके अकॉर्डिंग भी ट्रेड कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा रिलायबल है। तो 7100 को आपको वेट करना है, बिकॉज जो कल की न्यूज़ है उसमें मुझे लगता है कि अगर बिटकॉइन जो है आज थोड़ा बहुत 7000 तक भी जाता है और उसके ऊपर ट्रेड करने लगता भी है, और कल एक न्यूज़ आ जाती है जो कि बिटकॉइन जो हमारा न्यूज़ आने वाली है प्रो शेयर्स का जो ETF है वो रिजेक्ट हो जाता है, तो उसके बाद भी हमें एक डाउन साइड रैली मिलेगी जैसे कि यहाँ पे मिल रही थी। यहाँ पर लोगों को लग रहा था कि 71 ब्रेकआउट करके दोबारा से 75 या 8000 जाएगा, बट ऐसा नहीं हुआ, नीचे आ गए। और यहाँ भी ऐसा बहुत ज़्यादा पॉसिबल है, तो आपको मार्केट पे नज़र रखनी होगी। आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं गाइस, उसमें मैं आपको रियल टाइम अपडेट्स देते रहता हूँ। कुछ सिग्नल्स भी होते हैं, बहुत शॉर्ट टर्म सिग्नल होते हैं जिसमें आप एक डिसेंट प्रॉफिट गेन कर सकते हैं, वो बहुत कम रिस्क वाले होते हैं। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, आपको उसमें इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी, कुछ एजुकेशनल मटेरियल भी मिलेगा टेक्निकल एनालिसिस के अकॉर्डिंग। तो गाइज़ एक ETF की जो न्यूज़ है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तो आपको इस पर नज़र रखनी होगी। नेक्स्ट जो 24 आवर्स हैं, 23 अगस्त जो है वो बहुत ज़्यादा मेन डेट है, आपको उस पर नज़र रखनी होगी। बिटमैक्स के मैंने आपको बता दिया है मैनिपुलेशन के बारे में, ये कुछ ना कुछ तो मैनिपुलेशन होना ही था। बहुत टाइम से जो है बिटकॉइन का प्राइस नीचे जा रहा था लेकिन फिर से ऊपर आ रहा था, तो एक मैनिपुलेशन थी। हालांकि यहाँ से एक रिजेक्शन बहुत ज़्यादा पॉसिबल था बट नहीं हुआ, एक ब्रेकआउट ऊपर की तरफ हुआ और अभी भी प्राइस ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। अगर हम शॉर्ट्स की देखें, जो बिटकॉइन शॉर्ट हैं वो थोड़ी नीचे आ चुकी हैं, जैसे कि जो प्राइस ऊपर गया था तो कुछ लोग लिक्विडेट हो गए थे, बट अभी भी ये ऑल टाइम हाई के पास ही है। 40,555 हमारी ऑल टाइम हाई पे हैं शॉर्ट्स, और फिलहाल आप देख सकते हैं 35 पर ही आए हैं हम, तो इतना ज़्यादा ब्रेकआउट नीचे नहीं हुआ है। अगर हाँ ये बहुत ज़्यादा नीचे आ जाती तो हम कह सकते थे एक बुलिश ब्रेकआउट है, और जो मार्केट है बिटकॉइन की वो ऊपर ही जाएगी और प्राइस जो है वो ऊपर ही मूव होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो गाइस जैसे कि आप ये देख सकते हैं 1 डे का चार्ट है, इसमें EMA रिबन है, अभी भी प्राइस उसके अंदर ही ट्रेड कर रहा है। जब तक प्राइस इसके ऊपर ट्रेड नहीं होता, इसके ऊपर क्लोज नहीं होता, इसके ऊपर क्लोज होगा अराउंड 7000 के अराउंड, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बोला है। जब तक 1 डे की कैंडल 7000 के ऊपर क्लोज नहीं होगी तब तक कोई रैली नहीं है। ये एक छोटे मोटे ब्रेकआउट हैं, डेड कैट बाउंस भी हो सकता है। नेक्स्ट 24 आवर्स जो है वो डिसाइड करेंगे बिटकॉइन की फ्यूचर को, जो कि शॉर्ट टर्म होगा, क्योंकि लॉन्ग टर्म में अभी भी बुलिश हूँ बिटकॉइन पे। मुझे लगता है एक लॉन्ग टर्म में बिटकॉइन जो है वो 20,000 भी जाएगा और 50,000 भी जाएगा, मार्केट पे डिपेंड करेगा। बट शॉर्ट टर्म में मैं अभी भी बेरिश हूँ जब तक बिटकॉइन 7000 के ऊपर ब्रेकआउट नहीं कर लेता, बिकॉज मैं एक ट्रेडर हूँ और मैं इमोशंस के बेसिस पे ट्रेड नहीं करता। मैं एनालिसिस के बेसिस पे ट्रेड करता हूँ, मैं फैक्ट्स के बेसिस पे ट्रेड करता हूँ, जो कि आपको भी करना चाहिए अगर आप एक बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाना चाहते हैं मार्केट से। अदरवाइज़ अगर आप किसी प्रिडिक्शंस पे ट्रेड करते हैं तो हो सकता है आपको बिगिनिंग में अच्छा प्रॉफिट हो जाए, बट वो एक कंसिस्टेंट प्रॉफिट नहीं होगा, कभी ना कभी आप उसे गवा देंगे। अगर आपको ETF के बारे में जानना है कि बिटकॉइन ETF और ETN जो अब बहुत टाइम से एक न्यूज़ चल रही थी गाइस, तो मैंने रिसेंटली ये वीडियो अपलोड की थी। इसमें मैंने अपने वर्ड्स में बताया आपको, ये कोई पढ़ के नहीं बताया, इसमें बहुत ज़्यादा सिंपल लैंग्वेज में बताया है। ये आप ज़रूर देखिए वीडियो, आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगी इस वीडियो से। मैंने आपको क्लियरली एक्सप्लेन किया है क्यों बिटकॉइन ETF ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मार्केट के लिए, ना कि ETN, क्योंकि ETN बहुत कम रिलायबल है। ये आप वीडियो देखिए, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, और आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं रीसेंट अपडेट के लिए बिटकॉइन के। तो गाइज़ इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, एंड आई विश यू ऑल द ट्रेडिंग प्रॉफिट्स, एंड थैंक यू गाइज़, बी हैप्पी।